गुड मॉर्निंग एवरीवन। हमारे मंच पर उपस्थित सम्मानित परम सम्मानित श्री फग्गन सिंह कुलस्ते जी, मंत्री इस्पात एवं ग्रामीण विकास, श्रीमती रुचिका चौधरी गोविल जी, अपर सचिव इस्पात मंत्रालय, श्री योगेश मंधानी जी, प्रेसिडेंट आईफा, श्री कमल अग्रवाल जी, मानद सचिव आईफा, श्री शैलेश भंडारी जी, चेयरमैन इलेक्ट्रोथर्म, श्री डी.के. अग्रवाल जी, इमीडिएट पास्ट प्रेसिडेंट आईफा, मिस इसाबेल, डिप्टी रेजिडेंट रिप्रेजेंटेटिव यूएनडीपी, और इस सभा में और मंच पर उपस्थित सभी सम्मानित आईफा के सदस्यगण, उनके विभिन्न संघों के सदस्यगण, पदाधिकारीगण, सबसे बहुत महत्वपूर्ण घटना जो आज जैसे कमल जी ने बताई और योगेश जी ने भी बताया कि देश के अलग अलग हिस्सों से विभिन्न सेकेंडरी स्टील प्रोड्यूसर्स आज यहाँ उपस्थित हुए हैं और काफ़ी बड़ी संख्या में उपस्थित हुए हैं। और ये इस सेक्टर की एक मैच्योरिटी का एक बहुत बड़ा लक्षण है, बहुत बड़ी बात है। आज के दिन अगर आपके सेक्टर का मुआयना किया जाए तो देश में जो स्टील बन रहा है उसमें लगभग आपका 30% इंडक्शन फर्नेस रूट से देखा जाए तो उसका हिस्सा है, और अगर इसके साथ साथ अगर हम आग फर्नेस रूट भी जोड़ दें तो करीब 12-13% और हिस्सा बनता है। तो काफ़ी बड़ा हिस्सा आपके सेकेंडरी स्टील प्लेयर्स से आ रहा है और जो आज काफ़ी बड़ी संख्या में उपस्थित है। मैं इस अवसर पे आपकी जो कुछ महत्वपूर्ण संख्या है इस सेक्टर के लोगों की, उसकी ओर भी ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ। जैसे अगर हम इंडक्शन फर्नेस रूट से जो लोग बना रहे हैं उनकी संख्या देखें तो 57 मिलियन टन है, जो टोटल अगर हम इंडस्ट्री की कैपेसिटी देखें 160 मिलियन टन की, तो लगभग 1/3 की कही जा सकती है। अगर री रोलिंग की कैपेसिटी देखिएगा तो 69 मिलियन टन है, अपने आप में बहुत बड़ी कैपेसिटी है। स्पॉन्ज आयरन का देखिए तो 36 मिलियन टन है। पैलेट्स भी अगर आपके साथ हैं तो वो भी 55 मिलियन टन है। तो काफ़ी बड़ी मात्रा में आप प्रोड्यूस कर रहे हैं। और जैसा कि पूर्व के प्रेजेंटेशंस में भी बताया गया कि ये संख्या आगे भी बढ़ने वाली है और आपका अनुपात आगे चल के और बढ़ेगा ही, घटेगा नहीं। इंडस्ट्री ने कई मुद्दों की ओर चर्चा की, उनमें से कुछ मुद्दों को मैं टेकअप करना चाहता हूँ और इस संबंध में एक मुद्दा और भी उठाना चाहता हूँ कि अगर हम कैपेसिटी यूटिलाइजेशन का रेशियो देखें तो लगभग 79%, 79% कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है इस ओवरऑल सेक्टर का। अगर आपके सेक्टर का देखें तो ये 70% है। नंबर्स के बारे में थोड़ी स्केप्टिसिज्म है क्योंकि कई बार ये जो कैपेसिटीज़ है वो पूरी तरह से रिपोर्ट नहीं की जाती है और ये इस संख्या को कैसे हम लोग सुधारें, इस पे भी एक चर्चा और बहस होनी चाहिए। क्योंकि जब हम आपके आंकड़ों के साथ वित्त मंत्रालय या कहीं और जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा इन आंकड़ों पे ही शक किया जाता है कि जो आंकड़े हम जेपीसी के माध्यम से या आपके माध्यम से हम लेके दे रहे हैं वो आंकड़े सही हैं या गलत हैं। तो मैं इस उद्योग से अनुरोध करना चाहूँगा कि आप अपने आंकड़े सही रिपोर्ट करें। अगर आपके आंकड़े सही नहीं होंगे तो ना तो हम आपकी स्थिति का सही आकलन कर पाएंगे, ना हम आपका योगदान का सही ढंग से अनुमान लगा पाएंगे और न ही आपकी बातों को हम सही ढंग से वहाँ पर प्रस्तुत कर सकेंगे। तो आंकड़ों के बारे में एक मेरा अनुरोध है कि आप अपने आंकड़े जो हैं उनको सही दें और हम उन आंकड़ों को फिर तब आपके बिहाफ पे हम आर्गू
कर सकते हैं और आपके लिए हम जो पॉलिसीज़ हैं उनको और ज़्यादा फेवरेबल बना सकते हैं। मैं यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि जो स्टील मेकिंग है, स्टील मेकिंग में डीकार्बनाइजेशन की बात कही गई और ऑब्वियसली जब आप स्क्रैप बेस्ड स्टील मेकिंग कर रहे हैं तो उसमें कार्बन एमिशन जो फ्रेश हो रहा है उसकी संख्या कम है। लेकिन अगर आप DRI रूट से जाएंगे तो जैसे स्टील मिंट ने आंकड़े दिए, मुझे नहीं उन आंकड़ों पे विश्वास है क्योंकि वो आंकड़े लगभग 2.7 2.8 टन पर टन क्रूड स्टील कहे जाते हैं। तो लेट्स नॉट फूल आवरसेल्व्स बाय गेटिंग फॉल्स नंबर्स, लेट्स गेट आवर नंबर्स राइट एंड दोज नंबर्स से कि DRI में आप DRI बेस्ड EAF में ज़्यादा लग रहे हैं और उनको कम करने की दिशा में काम करना। अगर हम आंकड़े सही नहीं रखेंगे तो हमारी सॉल्यूशन सही नहीं होगी। इसलिए आंकड़े हम सही रखें, अपने आप को फैक्चुअली करेक्ट चीज़ों पे अपने डिसीजंस को बेस करें। और जैसे मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आज के दिन अगर हम ओवरऑल देखें तो 2.5 2.6 टन कार्बन पर टन ऑफ क्रूड स्टील है। जब हम 2020 में इन आंकड़ों पे बात कर रहे थे तो 2.4 का हम आंकड़ा लेके चल रहे थे कि ये अगर हम प्राप्त कर लेंगे 2030 तक तो हम अच्छी स्थिति में होंगे। लेकिन आज जब प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश के सामने 45% 2005 के बाबत कार्बन एमिशन में कमी लाने का लक्ष्य रखा है तो हम सबको उसमें कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। और मेरा अपना अनुमान है कि ओवरऑल मैं सभी रूट्स ऑफ स्टील प्रोडक्शन को साथ लेके कह रहा हूँ 2.1 के आसपास आने की हमारी ज़रूरत है। और मैं आप सब लोगों से इसमें साथ मिलके काम करने का अनुरोध करना चाहूँगा। बहुत सारे तरीके हैं जिनसे ये कमी लाई जा सकती है। हमारे मंत्रालय ने आपके साथ मिलके इस पे काम किया था। 2005 से 4 से लेके 13 के बीच में रोलिंग मिल्स के साथ UNDP GEF के साथ मिलके मंत्रालय ने एक प्रोजेक्ट किया था जिसमें 34 यूनिट्स को हमने लिया था और 25 से 50% की एनर्जी सेविंग दिखी थी। इसी तरीके से हमने UNDP के साथ मिलके 13 से 16 के बीच में यही टेकअप किया और 321 स्टील मिल को हमने टेकअप किया था और 20 से 30% की सेविंग उसमें हमें दिखी थी। एनर्जी का कार्बन से सीधा संबंध है, तो जितनी ज़्यादा आप एनर्जी सेव कर सकेंगे उतनी ज़्यादा आप कार्बन एमिशन में कमी ला सकेंगे। और फिर मैं कहना चाहता हूँ कि कई बार हमें ये लगता है कि हम चीज़ों को अंडर रिपोर्ट करके, चाहे वो पोल्यूशन से हो चाहे कैपेसिटी की बाकी जगह हो, हम इनसे बच सकते हैं। बचना मुश्किल है, सारी चीज़ें ऑनलाइन होती जा रही, सारी कैपेसिटीज़ ट्रैक हो रही हैं। इसलिए मेरे ख्याल में स्थिति का वास्तविक मूल्यांकन करके उस पर आगे बढ़ने की हमारी तरफ से कार्रवाई होनी चाहिए। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि 2023 में ही मार्च महीने में हमने करीब 13 टास्क फोर्सेज बनाई जो डीकार्बनाइजेशन जर्नी में हम किस प्रकार से आगे बढ़ेंगे उसके अलग अलग आयाम, अलग अलग पहलुओं पर विचार करने के लिए बना है। जो आपके लिए सबसे ज़्यादा रेलेवेंट है वो है स्टील मटेरियल इफ़िशियंसी, एनर्जी इफ़िशियंसी, यूज़ ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी। ये सारे सेक्टर्स हैं जिन पे हमें काम करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि ये जो हमारे डेलिब्रेशन टास्क फोर्सेज में हो रहे हैं उसमें हम आप न सिर्फ लार्जर सेक्टर ISPs के लिए विचार करेंगे बल्कि जो आपके सेक्टर के लिए रेलेवेंट मेजर्स हैं उन पे भी हम विचार करेंगे। और मुझे खुशी है कि आपने जो डेलिब्रेशंस रखे हैं उसमें ग्रीन फाइनेंस भी एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा है, क्योंकि हम कैसे जो डीकार्बनाइजेशन जर्नी है उस जर्नी में रीजनेबल टर्म्स पे फाइनेंस प्राप्त कर सकें,
क्योंकि उसमें फाइनेंसिंग का कॉस्ट होगा और सब्सटेंशियल होगा, और उसको भी बियर करने की दिशा में हमें आगे बढ़ना है। ग्रीन फाइनेंस भी हमारा टास्क फोर्सेज का एक विषय है, उस पर भी हम काम कर रहे हैं। आपको इन सभी सेक्टर्स में आगे काम करने की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पीएलआई एक इम्पॉर्टेंट, मैं थोड़ा जो हाउस है वहाँ पे शांति की अपील करूँगा। मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे सब लोग सुनने के मूड में हैं। अगर ऐसी बात है तो मैं वाइंड अप करना चाहूँगा, पर तो मैं ये कह रहा था कि पीएलआई हमने करीब 25 सेक्टर्स में 25 सेक्टर सब सेक्टर्स में निकाले, और उसमें करीब हमारे पास 69 आवेदन आए थे। 57 के साथ हमने एमओयू किए, करीब 25 मिलियन टन कैपेसिटी और 29,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट का आया। और हम लोग अब विचार कर रहे हैं कि दूसरा भी एक पीएलआई लाएं, और ये स्पेशलिटी स्टील का पीएलआई है, और ये पीएलआई हमारे सेकेंडरी स्टील सेक्टर्स के लिए बड़ा सूटेड है। तो मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि आप इनका अवश्य इस्तेमाल करें। ये जो स्पेशलिटी स्टील है, इसमें लॉट साइजेस बहुत बड़े बड़े नहीं हैं, लॉट साइजेस छोटे छोटे हैं, पर अगर पर यूनिट रियलाइजेशन देखिएगा तो वो रियलाइजेशन काफ़ी अच्छा है। तो आप जो हमारे सेकेंडरी स्टील प्लेयर्स हैं उनको इसमें इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि जो आप सबकी कैपेसिटी है, वो कैपेसिटी आप अपने आप को आईएसपीज के तुलना में भले कम आके, लेकिन अगर आप स्पेशलिटी स्टील का मामला लें तो आपकी कैपेसिटी इस हद तक है और इस क्षमता की है कि आप उसमें वर्ल्ड में लीडिंग प्लेयर्स हो सकते हैं, क्योंकि इसमें नीश मार्केट्स हैं। अगर आप सपोज करिए, जैसे मुझे कोई बता रहे थे कि कॉटन पिकिंग के लिए जो स्टील होता है वो बिल्कुल फाइब्रस मोड का होता है। अब इसमें अगर आप प्राइस रियलाइजेशन देखिएगा 10 लाख रुपए प्रति केजी के हिसाब से आता है। दुनिया में डिमांड कितनी होगी? 10,000 टन के आसपास होगी। तो इस तरह की नीश प्रोडक्ट एरियाज़ की टेक्नोलॉजी एक्वायर करके प्रोडक्शन में आपको आने की ज़रूरत है, और ये दुनिया भर का ट्रेंड है। ऐसा नहीं कि ये जो मैं आपको नीश प्रोडक्ट की बात कह रहा हूँ, वो नीश प्रोडक्ट बड़ी बड़ी कंपनियाँ बनाती, छोटी कंपनियाँ, मिड साइज़ कंपनियाँ। जर्मनी में ऐसे 250-300 मिलियन टन, 250-300 मिलियन डॉलर्स के टर्नओवर वाली कंपनियाँ, वो उस तरह कंपनियाँ बनाती हैं। तो आप सब लोगों के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि इसमें लीप फ्रॉग करके अपनी अलग पहचान बनाएं, अलग नाम कमाएं, और उसमें दुनिया में चैम्पियन के रूप में उभरें। ऑब्वियसली इसमें कई चीज़ें आपको करनी होंगी, जैसे कि R&D में आपको मेजर इन्वेस्टमेंट करना होगा। मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि हमारी इस सेक्टर की कंपनियाँ R&D में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करती हैं। तो ये हर आदमी इसमें जो अपने आप को एक्सेल करना चाहता है और थोड़ा यूनिट रियलाइजेशन ज़्यादा करना चाहता है, उसको R&D में इन्वेस्ट करना होगा। और बहुत सारी आज के दिन में ये कई सारे एकेडमिक सेंटर्स हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं जो इस फील्ड में काम कर रही हैं। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि उन रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के साथ मिल के प्रोडक्ट इम्प्रूवमेंट करें, प्रोसेस इम्प्रूवमेंट करें, और दुनिया में अपना अलग नाम बनाएं, और उसके बेसिस पे अपने प्रोडक्ट्स के लिए ज़्यादा रियलाइजेशन करें। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि NISST तो हमारी एक अच्छी संस्था है ही, जहाँ से आप टेक्निकल असिस्टेंस भी ले सकते हैं और जहाँ से आप कैपेसिटी बिल्डिंग का भी काम कर सकते हैं। और हमने स्टील मंत्रालय में कुलस्ते साहब के प्रेरणा से एक नई संस्था को एक पुरानी संस्था को फिर से नया जन्म दिया है, जिसको बीजू पटनायक नेशनल स्टील इंस्टीट्यूट कहते हैं। तो ये इंस्टीट्यूशन भी अब कोर्सेज इसने प्रारंभ कर दिए हैं। तो मेरा अनुरोध होगा कि आप भी उन कोर्सेज का फ़ायदा उठाएं। मैं इस अवसर पे एक चीज़ और कहना चाहता हूं कि हमारे मंत्री जी की प्रेरणा से एडवाइजरी कमिटीज़ का गठन हुआ है, और एडवाइजरी कमिटीज़
आपके सेक्टर के मुद्दों को टेकअप करती है। 3 या 4 मीटिंग्स हो चुकी हैं, कई मुद्दों का समाधान किया गया है और आगे भी जो मुद्दे आएंगे उनका भी समाधान किया जाएगा। एक और कोशिश जो हम अभी कर रहे हैं वो लॉजिस्टिक्स के मुद्दों को देखने की। हमारी संभवतः रायपुर के लोगों से बातचीत हुई है और एक और सेंटर के लोगों से बातचीत हुई है और हर फर्म किस तरह के लॉजिस्टिक के मुद्दे फेस कर रहा है, चाहे वो सड़क का हो या रेल का हो, और उसमें हम क्या मदद पहुंचा सकते हैं। तो इस तरह से सेक्टर बाय सेक्टर और ये जोन बाय जोन हम आगे बढ़ने की कार्रवाई कर रहे हैं। मैं 2 बातों को बोल के अपनी बात समाप्त करूंगा। एक तो स्किल बिल्डिंग का आपको ध्यान देना पड़ेगा। लो स्किल से आपका लो लेवल ऑफ कार्बन, लो लेवल ऑफ स्टील ही बनेगा, बहुत ही बेसिक, जिसका कि मार्केट में आपको प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो अपने लोगों में इन्वेस्ट करिए, जो फ्लोर लेवल का वर्कर है उसमें भी इन्वेस्ट करिए और जितना ज़्यादा ऑटोमेशन, डिजिटलाइजेशन, इंडस्ट्री 4.0 ये इस तरह के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको ला सकते हैं उनको लाइए। और दूसरा ये कहना चाहूँगा, सेफ्टी का एक बहुत बड़ा मुद्दा है और उस मुद्दे पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। मैं अपनी बात यह कह के समाप्त करना चाहूँगा कि आपके सेक्टर को में नए इनपुट्स लाके, एक नई सोच बना के, नया विजन डेवलप करके और थोड़ी हिम्मत करके, इन्वेस्टमेंट करके आप आगे बढ़ सकते हैं। और मैं समझता हूं कि स्टीलेक्स इस मामले में सफल होगा अगर हर व्यक्ति यहाँ पर आपस में बातचीत करके, जो प्रेजेंटेशंस हो रहे हैं उसका फ़ायदा उठा के, एग्जीबिशन हो रहा है उसको विजिट करके, एक अपने लिए एक्शन प्लान बना के, एक स्ट्रैटेजी बना के यहाँ से जाए तो स्टीलेक्स वास्तव में सफल होगा। मैं पुनः आप सब लोगों को बधाई भी और आगे के लिए शुभकामनाएं भी देता हूँ। धन्यवाद।